बेबी डाल ओहो ये क्या कर रही है? अरे बाप रे, ये तो सारे मैन को मार देगी। अरे अरे ये देखो दोस्तों, ये तो बेबी डाल सबको मार रही है। ओहो बेबी डॉल गुस्सा हो गई है। वही, अरे ये देखो, ओहो चारों ओर राउंड राउंड कर रही है। ओहो इधर भी गुस्सा हो रही है। अरे मार देगी। पुई प्लुक पुई, ओ नो ओ नो, ओहो ओ ओहो पुई। अरे बाप रे, और ये देखो दोस्तों, अरे ये क्या, ये तो मैजिक हो रहा है। और ये देखो रिवर्स हो रहा है और इतने सारे व्हीकल भी इकट्ठे हो रहे हैं। तुम ये देखो, सारे व्हीकल रिटर्न हो रहे हैं दोस्तों। तुम वाह, और ये देखो हमारा एरोप्लेन चलो फ्लाई कर गया। कहाँ लैंड करेगा? अरे लैंड कर जाओ। वाह, हेलीकॉप्टर, ओहो उड़ान भर रहा है, लैंड कर जाओ। ओहो वाह दोस्तों, ये देखो ये क्या है? ये तो ट्रेन है। ये देखो ट्रेन भी चलना स्टार्ट हो गया है। इधर डोरेमन ढोल बजा रहा है और इधर ट्रेन चल रहा है। ओहो, और ये देखो हमारा येलो कलर का कार है। ये तो रोबोट कार है और अपना ट्रेन इधर स्टैंड मार रहा है। चलो येलो कलर का कार उठाएंगे दोस्तों। अरे बाप रे, ये तो चल के ट्रेन को टक्कर मार दिया। ट्रुम वाह, ओ नो ओ नो ओ नो, ओहो ये देखो, ये तो यहाँ पे आ गया। चलो इसको हम लोग ट्रुम मैजिक से चालू कर दिए दोस्तों। और ये देखो चारों राउंड कर रहा है और ये देखो कैसे रोबोट बनता है। ठीक है, तो चलो हम लोग इसको चला रहे हैं, आप लोग फुल एंजॉय कीजिए और ये भी देखिएगा दोस्तों, ये अपना रोबोट बन जाएगा। ठीक है, तो चलो रोबोट बन के दिखाओ। अरे बाप रे, ये देखो कब रोबोट बनेगा दोस्तों? अब ये देखो बनने वाला है। तुम ओहो बन गया रोबोट दोस्तों। ये देखो रोबोट कार से रोबोट बन गया। वाह, तुम ये देखो टक्कर मार रहा है। अरे बाप रे बाप, ये देखो और चारों ओर घूम रहा है। क्या दोस्तों आप लोग को ये चाहिए तो आप लोग कमेंट कीजिए। ठीक है, और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। और ये देखिए कैसे चल रहा है। चलो कार बन जाओ। और ये देखो दोस्तों ऑटोमेटिक कार भी बन गया। बाय दोस्तों।